गर्मी बहुत तेज थी। एक गांव में रामू नाम का किसान रहता था। उसने अपने खेत में कद्दू के बीज बोए, लेकिन कई दिनों तक बारिश नहीं हुई। मिट्टी सूखने लगी और पौधे मुरझा गए। रामू रोज आसमान की तरफ देखकर भगवान से प्रार्थना करता। एक दिन खेत में काम करते समय उसे एक नीली चिड़िया दिखी। चिड़िया बोली, मैं बारिश बुला सकती हूँ, लेकिन बदले में मुझे बाद में एक कद्दू देना होगा। रामू ने तुरंत कहा, अगर बारिश आ जाए तो मैं खुशी खुशी दूंगा। चिड़िया आसमान में उड़ गई। थोड़ी देर बाद काले बादल आए और जोरदार बारिश होने लगी। खेत हरे भरे हो गए। कुछ ही दिनों में कद्दू बड़े बड़े और मीठे हो गए। रामू बहुत खुश हुआ। लेकिन जब चिड़िया दोबारा आई और एक छोटा सा कद्दू मांगा, तो रामू ने सोचा, अब बारिश की जरूरत ही कहाँ है, और मना कर दिया। चिड़िया दुखी होकर उड़ गई। कुछ ही दिनों बाद फिर से तेज धूप पड़ने लगी। खेत सूखने लगे, फसल खराब हो गई। तब रामू को अपनी गलती समझ में आई, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। सीख, जो मदद करे कभी उसका एहसान नहीं भूलना चाहिए। लालच हमेशा नुकसान देता है।